हेलो गाइस, मैं हूँ आपका दोस्त कपिल। आज मैं बताऊंगा आपको ओल्ड बुलेट और न्यू बुलेट के बारे में। यह है बुलेट BS6 ESX। यह है 2022 मॉडल और यह है आपका 2002 मॉडल। यह है ओल्ड इज़ गोल्ड। यही है भाई असली बुलेट, इसी की वजह से नाम उठा था बुलेट का। देखो, ये देखने में कुछ ऐसी नज़र आती है। देखो देखो उल्टे पैर की तरफ गेयर आते हैं भाई इसमें। और ये इसमें टोटल 4 गेयर होते हैं। लोग बाग इसे न्यूट्रल करने के लिए यूज़ करते हैं। एक गेयर देखो, पीछे से ऐसी लाइट आती थी इसकी। ये भाई की इंस्टा आईडी से फॉलो करें। देखो कितनी बढ़िया बेहतरीन लुक आ रही है। गुच्ची वाला साइन में कितना बढ़िया शूट कर रहा है। देखो, और ये है आपकी नई बुलेट। इसमें इधर को आजकल गेयर आ रहे हैं। ये आपकी 5 गेयर के साथ आती है। BS6 है ये। इसकी कुछ ऐसे लुक आती है। चलो फ्रेंड्स, अब दोनों को साउंड सुनाता हूँ एक एक करके आपको। पहले आपको पुरानी बुलेट का सुनाऊंगा और फिर नई बुलेट का। देखो गाइस, पहले से स्टार्ट करने से पहले इसका प्रेशर काटना पड़ता है। ऐसा कुछ साउंड निकल कर आता है इसका। ये देखने में कुछ ज़्यादा ही लाउड लगती है आपकी, और इसकी आवाज़ कुछ ज़्यादा ही तेज़ है। अब देखो, आपको नई वाली की आवाज़ सुनाते हैं। ये आपकी EFI इंजन के साथ आती है 350 सीसी में, और इसकी आवाज़ कुछ ऐसी निकल कर आती है। अगर आप पुरानी वाली की बात करो तो उसके आसपास से भी नहीं है ये। पुरानी वाली तो कुछ ज़्यादा ही लाउड है, जबकि इसमें कंपनी फिटेड साइलेंसर लगा हुआ है पुरानी वाली में, और इसमें चेंज है, इसमें आफ्टर मार्केट लगा हुआ है। ओके गाइज, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। डोंट फॉरगेट वीडियो। थैंक यू फ्रेंड्स।